हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो में मेरे पास है GWS 750-100 जो बोस का एंगल ग्राइंडर रहता है। बहुत हैवी मशीन है, लेकिन इसमें दिक्कत भी होता है कि कभी कभी साउंड का दिक्कत आ जाता है, कभी कभी मशीन नहीं चलता है। तो ये वीडियो में क्या हुआ है मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है, साउंड आ रहा है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो डालूंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। यहाँ पे मैं कार्बन डाक खोल रहा हूँ। ओके, अगर आपका मशीन साउंड आ रहा है तो कार्बन खोलकर हेड में जो 4 स्क्रू है उसको निकाल लीजिए। तो आपका अगर कोई भी मशीन ख़राब है तो आप चाहते हो कि मैं रिपेयर करूँ, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो और आप वहाँ से मेरे पास मशीन भेज सकते हो। मैं आपको मशीन रिपेयरिंग करके पूरा परफेक्ट काम करके दे सकता हूँ, ताकि आगे आपका ना प्रॉब्लम हो। तो इंडिया पोस्ट में आप पार्सल कर सकते हो, सस्ता पड़ता है, 70-80 रुपये में मेरे पास पार्सल हो जाएगा, मेरे पास पहुंच जाएगा। और मेरा जो जाने का खर्चा रहता है वो मेरा रहेगा, आपको कोई 1 रुपये की पे करना नहीं पड़ेगा। और रिपेयरिंग का जितना खर्चा है वो आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ आर्मेचर में कोई इशू नहीं है, लेकिन आगे वाला बेरिंग जो 608 का बेरिंग वो शायद ख़राब है। तो यहाँ से 608 को मैं हम रिपेयर करेंगे, चेंज करेंगे। और यहाँ पे ये बेरिंग ही 608 का ही बेरिंग यहाँ पे देखिए ये ख़राब हो चुका है। तो इसके वजह से ये साउंड आ रहा है। और ये एयर डिफ्लेक्टर बिल्कुल चेक करना चाहिए, ताकि ये ख़राब है या अच्छा है। तो इसमें कोई भी स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत है, जैसे कि ये 750 में कोई भी स्पेयर पार्ट ज़रूरत है। आर्मेचर हो गया, कॉइल हो गया, सब कुछ अवेलेबल है मेरे वेबसाइट में। वेबसाइट का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप जाकर चेक कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मैं ये मशीन रिपेयरिंग नहीं कर पाऊँगी, मेरे पास भेजना पड़ेगा, तो ज़रूर भेजिए। आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, एड्रेस मैं आपको भेज दूँगा। नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा एड्रेस मिल जाएगा आपको, वहाँ से जाके आप इंडिया पोस्ट में पार्सल कर दीजिएगा। स्पीड पोस्ट मत कीजिएगा। पार्सल करने के बाद ये सस्ता में 70-80 रुपये के अंदर ये मेरे पास आ जाएगा, तो फिर मैं आपको रिपेयरिंग करके दे सकता हूँ। तो यहाँ से दोस्तों फैन को आपको थोड़ा क्लीन करना है। ओके, तो नया बेरिंग मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ 608, और इसमें 2 बेरिंग लगता है आर्मेचर में, एक 607 और ऊपर वाला 608। 608 खराब था तो 608 मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। ओके, फिर इसमें लगाएंगे पिनियन। तो इसका मॉडल नंबर है GWS 750-100। तो इसमें बेरिंग का ही मैक्सिमम प्रॉब्लम होता है। आर्मेचर कॉइल इतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, ख़राब होता है लेकिन इतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, लेकिन बेरिंग बहुत टूटता है। तो ये नॉर्मल चीज़ है, किसी मशीन पकड़ लो बेरिंग तो कंपलसरी टूटेगा, क्योंकि बहुत प्रेशर काम किया जाता है, तो इसके वजह से बेरिंग टूटता है। ओके, नीचे से हम लगाएंगे 607 का रबरिंग, ऊपर में आपको 608 का सेलिंग लगाना पड़ेगा। फिर यहाँ से पीछे से ज़रूर पीट दीजिए, ताकि जितना डस्ट वगैरह में यहाँ पे ब्लोअर लगा के क्लीन करना हो, क्योंकि बहुत डस्ट घुसा है इसके अंदर। ओके, यहाँ पे क्लीन हो चुका है। अभी हम लगाएंगे इसमें एयर डिफ्लेक्टरिंग। एयर डिफ्लेक्टर में एक घाटी मिलेगा, और ये घाटी यहाँ पे ये जो होल रहता है उसके साइड में लगाना पड़ेगा आपको, और फिर इसको आर्मेचर को लगा लीजिए, ये हो जाएगा। और यहाँ से हम इसमें ग्रीस थोड़ा लगाएंगे। ओके, ये ग्रीस आप यहाँ से लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है, आपको खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सही सलामत है मशीन। ओके, यहाँ से हमको 4 स्क्रू टाइट करना है। तो कोई भी स्पेयर पार्ट की ज़रूरत है, कोई भी प्रोडक्ट की ज़रूरत है, आपको मेरा वेबसाइट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आई बटन में मिल जाएगा, जाकर चेक कर सकते हो, परचेज कर सकते हो। पेमेंट करना पड़ेगा दोस्तों, पूरा सेव ले जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप पहली बार ऑर्डर करो तो 100 रुपये का ऑर्डर कीजिए, 150 रुपये का ऑर्डर कीजिए, कोई इशू नहीं। आप थोड़ा चेक कर लीजिए पार्सल सही से पहुंच रहा है, आप जो ऑर्डर किए हो वो सही से पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है। लेकिन दोस्तों कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं हो पाएगा। बिल बनाइए, पेमेंट कीजिए, पार्सल कंपलसरी हो जाएगा। तो छोटा सा पार्सल कीजिए आप, अगर पहली बार ऑर्डर करो तो बेरिंग वगैरह जो भी चीज़ है आपका मर्जी, अगर आपको बिलीव हो रहा तो ज़रूर कीजिए, नहीं तो छोटा सा ऑर्डर कर दीजिएगा। तो यहाँ से हम कार्बन लगाने के बाद यहाँ पे मशीन को चलाएंगे, यहाँ पे देखेंगे ये जो प्रॉब्लम था ये सॉल्व हुआ या नहीं हुआ है। ओके, यहाँ पे ये रेडी हो चुका है। अभी हम उसमें बैक स्क्रू लगा लेंगे,
और इसको फिटिंग कर लेंगे। तो जैसे कि मैं आपको बताया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस टाइप का वीडियो आगे देखने के लिए। अगर आप नया हो चैनल में, कोई भी प्रोडक्ट की ज़रूरत है, मेरे वेबसाइट का लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं। इनको हम दोबारा चला लेते हैं। तो ये परफेक्ट चल रहा है। और दोस्तों, कोई भी मशीन आपको लग रहा है कि मैं रिपेयर करूं, तो आप ज़रूर मुझे पार्सल कर दीजिए, या नया अवेलेबल हो जाएगा। बहुत लोगों ने पार्सल भी करते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि आप मेरे पास भेजना चाहिए, तो ज़रूर भेजिए। लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, एड्रेस नीचे मिल जाएगा, चेक कीजिए।